मैं फ्रॉम बैंगलोर से आया था इधर 4 दिन ट्रिप के लिए। कश्मीरी हॉलीडे ट्रिप को किया था। 4 नाइट 3 डेज। ये तो अच्छा रहता होटल में खाना। और आसिफ का ड्राइवर वो तो अच्छा बताया, गुलमर्ग सोनमर्ग और पहलगाम। ये तो ट्रिप अच्छा रहा था। कोई बुक किया तो ऐसा कश्मीर ट्रिप में आया तो कोई भी तकलीफ नहीं है, आराम से ट्रिप कर को आराम से एंजॉय जा करें। सकता है, एंजॉय करना।